बॉक्स में टॉय। देखो ये कैप्टन अमेरिका की गन शील्ड है, कन्वर्टेबल। देखो मैं भी तो 6+, ये बता रहे कि 6+ होना चाहिए, तो मैं भी तो 6 इयर्स का। ये बता रहा है, ये इंस्ट्रक्शंस बता रहे हैं कि इसको कैसे जोड़ना है। देखो इसमें 10 बुलेट्स आती है। चलो खोलते हैं अब इसको। चलो इंस्ट्रक्शंस देखते हैं। अच्छा, इसको ऐसे लगाना है। देखो लगा लिया। अच्छा अब इसको खींचना है। खींच गया। अब इसको करना है। वाव, ये शील्ड बन गई गाइस। देखो, अरे ये स्टार किसके लिए है? वाव, ये तो गन बना देता है इसको। शील्ड बंद हो गई इससे, तो ये कन्वर्ट हो गया गन में। वाव, चलो अब बहुत हो गया। अब बुलेट्स का पैकेट खोलते हैं। चलो इसको ट्राई करते हैं मम्मा डैडा के पिक्चर पे। वाव, अच्छा था ये तो। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।